नमस्कार दोस्तों, आप सभी का पुनः मेरे चैनल पे स्वागत है। तो कल आपने जैसे देखा 15 जून 2026 को उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग एक बड़ा विज्ञापन लेके आया है, जिसमें उच्च न्यायालय नैनीताल के अधीनस्थ जितने भी न्यायालय हैं उनमें कनिष्ठ सहायक और वैयक्तिक सहायकों के पदों का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, जो कनिष्ठ सहायक का है उसमें मेन रोल टाइपिंग का रहेगा। और अगर पेपर अगस्त में होता है या सितंबर में होता है तो आपको अभी से लेके चलना पड़ेगा टाइपिंग का। तो उसी के लिए मैं एक पुरानी भर्ती का, जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने इससे पहले भर्ती कराई थी कनिष्ठ सहायक की, जिसके आजकल में ज्वाइनिंग हो रही है, उसका मैं टाइपिंग टेस्ट का एक आपके सामने एक फॉर्मेट लेके आया हूं, जो रियल है और मेरा खुद का है। तो आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस तरीके की टाइपिंग टेस्ट आती है और किस तरीके से आपको करना है और किस तरीके का वहां पे रियल जो फॉर्मेट है वो आता है। तो चलिए देखिएगा दोस्तों, एक एक चीज करके हम समझेंगे। तो सबसे पहले जैसे इसमें देख लीजिएगा, डिटेल सारी डिटेल यहाँ पे आई हुई है। नाम, ये टाइपिंग नंबर क्या था, और ये डेट थी 3 सितंबर 2025 को। तो ये था कनिष्ठ सहायक, डेटा एंट्री ऑपरेटर और अन्य पदों के लिए। तो देख लीजिएगा, यहाँ पे जो क्वालिफाई मांगा हुआ था वो मात्र मांगा हुआ था 4000 के डी पी एच। तो 4000 के डी पी एच लगभग होता है 16 वर्ड पर मिनट। लेकिन आपने कल वाला जो विज्ञापन देखा उसमें 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में मांगा हुआ है और 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में मांगा हुआ है। इंग्लिश वाला हालांकि केवल वहां पे वेटेज के लिए ही होगा, कंपलसरी नहीं होगा, लेकिन हिंदी का कंपलसरी रहेगा। तो देखिएगा कि क्या हुआ था। टोटल की प्रेस किए थे मैंने 1662, उसमें से 1574 सही गए थे, इनकरेक्ट हुए थे 88, इनकरेक्ट थे मेरे 88, और जो मेरी नेट स्पीड थी वो थी मेरी 9825। मांगा गया था 4000 के डीपीएच और मेरी आई थी 9825 के डीपीएच, यानी मेरी दोगुने से भी ज्यादा आई हुई थी। तो आप देख लीजिएगा कि ये 9825 कितना होता है। एक बार हम इस पे नेट पे कन्वर्ट करके इसे देखते हैं। तो इसे हम देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं कि कितना हो रहा है ये। तो यहाँ पे हम केडीएपीएच जो हमारी आ रखी है उसे डालेंगे। तो हमारी केडीपीएच है 9825। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 9825। तो ये थी 32.75। तो ये आई हुई थी मेरी 32.75 पर वर्ल्ड। यहाँ पे हम देखेंगे तो 32 पॉइंट कितना था, 32.75 था। तो देख लीजिएगा 25 की स्पीड मांगी हुई, यहाँ पे 32 आई हुई है। तो इसी तरीके से आपको भी करना है। हो सके तो इससे भी बेहतरीन आप करें, अब इसे प्रैक्टिस करें, गलतियां कम निकालें। हालांकि ये क्वालिफाई रहा था मेरा ये रिजल्ट टाइपिंग का, और हिंदी इंग्लिश दोनों का क्वालिफाई रहा था। अगर टाइम होगा तो हम इंग्लिश पे भी डिस्कस करेंगे, इंग्लिश का कैसा रहा था। हालांकि उसमें इससे ज्यादा स्पीड गई थी, 12000 के डीपीएच की गई थी। तो ये आप देख लीजिएगा कि किस तरीके से आता। और गलतियां मैंने पहली बार ये दिया था कनिष्ठ सहायक का टेस्ट, तो आप देख लीजिएगा कि मेरे से क्या गलतियां हो रही थी। मेरे से ये गलतियां हो रही थी कि जब एक भी गलत दब रहा था तो उसके बाद कंटिन्यूअसली जितने भी मैं कर रहा था वो सारे गलत हो जा रहे थे, और मेरा ध्यान बस आगे था। मुझे ये समझ नहीं आ रहा था कि ये गलत हो क्यों रहा है। तो आप ध्यान दीजिएगा कि जब भी एक गलत हो जाएगा उसको रुक के और फिर उसे आगे सही से सोच के कीजिएगा, क्योंकि यहां से मैंने बहुत सारी कीज दबा चुका था और उसके बाद सारी की गलत थी, तो उसको मेरे को काफी नुकसान हुआ होगा उसके, क्योंकि मेरी स्पीड थोड़ा ठीक ठाक थी, इसलिए मैं इतनी जल्दी कर रहा था कि पता नहीं चल रहा था। लेकिन ये है कि यहाँ पे ध्यान देना है कि एक दो अगर कीज गलत दब जाती हैं तो आपको उनको चेक करके उसे सही करना होगा, या फिर उसे वहीं से रोक के आगे बढ़ना होगा। तो इसमें यही होता है कि अगर आप जब तक एक वर्ड लिख रहे हो उसमें आप बैक स्पेस का यूज कर सकते हो, लेकिन जैसे ही आपने स्पेस बार दबा दिया, यानी नेक्स्ट वर्ड के लिए आप पहुंचे, तो पीछे वाले वर्ड में आप चेंज नहीं कर सकते। ये ध्यान देने की बात है कि जब तक आप एक वर्ड के अंदर हो तब तक आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही आपने स्पेस बार दबाया और नेक्स्ट वाले में आप निकले आगे, तो उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर सकते हो। तो देखिएगा ये पूरा था।
और लास्ट में भी मैंने इतनी जल्दी किया कि एक गलत होने के कारण सारे मेरे गलत हुए। तो गलतियां मैंने देखी जब लास्ट में इसका रिजल्ट, तो मुझे लगा यार ये बहुत गलतियां, ऐसे कैसे हो गया। तो हो सकता है कि मैं पहली बार इस टेस्ट को मैंने दिया था तो इसलिए हुआ होगा। तो बस यही चीजें हैं कि आपको गलती अगर हो रही है तो उससे सामने देखना है, और वो एक शब्द में आप बैक स्पेस करके उसे ठीक भी कर सकते हो। तो ये चीज का ध्यान मैंने उस समय दिया नहीं था, इसलिए भी शायद ये गलतियां ज्यादा हो गई हैं। तो आपको ये चीज का ध्यान देना है। और बाकी अगर आप अभी सीख रहे हो टाइपिंग, तो आपको अभी से मेहनत करनी है और डेली इसकी भी प्रैक्टिस करनी होगी। पढ़ाई के साथ साथ ये बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपके एग्जाम में अच्छे नंबर आ जाते हैं और हिंदी टाइपिंग आप किसी कारणवश 24 रह जाती है या 20 रह जाती है, तो फिर फायदा नहीं होगा, क्योंकि इसमें 25 पर वर्ड मिनट मांगा हुआ है। तो वहां पे हमने कतिपय लड़के ऐसे भी देखे थे जो 4000 में भी बाहर हो रहे थे, यानी कि उनकी 4000 kDPH यानी 16 वर्ड पर मिनट। अगर हम देखें 4000 में कितना निकल रहा है, तो 4000 यानी ये तो 13 की थी, 13-14 की थी ये। अब ये ऑनलाइन कन्वर्टर है, ये सही है या नहीं है, लेकिन लगभग यही होता है, मतलब इसी के समथिंग होता है। वैसे इसमें लिखा है kDPH और W पर मिनट, वर्ड पर मिनट, तो लमसम यही होता है। वैसे 16 की स्पीड या 14 की स्पीड मांगी जाती है उत्तराखंड में। तो यही है कि आप ध्यान से करें और प्रैक्टिस अभी से करें। ये तो मैं आपको वो दिखा रहा हूं जिस दिन आप टेस्ट करोगे, लेकिन आपको प्रैक्टिस अभी से करनी होगी, तभी जाके आप इसका जो हाई कोर्ट का अधीनस्थ जो उसके न्यायालय हैं उनमें आप टाइपिंग अच्छे से निकाल सकते हैं। क्योंकि अगर उत्तराखंड में देखी जाए तो सबसे अच्छी जो टाइपिंग मांगी जाती है वो हाई कोर्ट या उसके अधीनस्थ न्यायालयों में मांगी जाती है। बाकी जो भी विभाग हैं वो लगभग 16 की स्पीड या 4000 kDPH ही मांगते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और इसी तरीके से आपको इंग्लिश का जो टाइपिंग टेस्ट था उसको भी शेयर किया जाएगा। सो धन्यवाद दोस्तों।